नमस्कार दोस्तों। इस वीडियो में पोल्ट्री फार्म बिजनेस को कैसे शुरू करें इसके बारे में हमने पूरा कवरेज लिया है। महत्वपूर्ण बिंदुओं के बारे में आपको बताया गया है। अगर मैं समझता हूँ कि कुछ बिंदु अगर रह गए हों, आपके मन में कोई शंकाएं या दुविधा या कोई क्वेरी हो, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर हमें बता सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी हर क्वेरी का समाधान किया जाए। दोस्तों, मेरा पूरा प्रयास रहा है कि इस वीडियो में आपको अधिकतम जानकारी दी जाए। फिर भी अगर कुछ रह गया होगा तो उम्मीद करूँगा कि नई वीडियो में उसे और कवर करूं। पहले दिन से जब बच्चा पोल्ट्री फार्म में आता है उसके ऊपर मैं एक नया वीडियो बनाऊंगा। उसमें और जो चीज़ें इस वीडियो में छूट गई हैं या रह गई हैं उनको उसमें कवर करूंगा। तो देखिए दोस्तों इस वीडियो को और अपने इस नए बिजनेस आइडिया के बारे में जानकारी लीजिए। नमस्कार दोस्तों, इन्फॉर्मेशन गुरु चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं विकास बिष्ट आज मैं आपके लिए एक नए बिजनेस आइडिया पोल्ट्री फार्म के बारे में जानकारियां लेके आ रहा हूं। आपको बताऊंगा पूरे कि इस बिजनेस को हम कैसे स्टार्ट कर सकते हैं, कैसे इसे हम ग्रो कर सकते हैं और कैसे इससे हम अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो हर एक छोटी छोटी बारीकी से हम इस बिजनेस के बारे में चर्चा करेंगे। क्या इस बिजनेस के फायदे हैं और किन चीज़ों का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। तो मैं पहुंच चुका हूं पोल्ट्री फार्म में। आप देख सकते हैं पीछे बहुत बड़ा पोल्ट्री फार्म है। करीब मेरे ख्याल से 5 या 10 हजार बच्चों का ये पोल्ट्री फार्म है। तो आइए मिलते हैं इस पोल्ट्री फार्म के जो देखभाल करते हैं। तो भाई साहब, क्या नाम हुआ आपका? विकास। अच्छा, आपका भी नाम विकास है। तो ये तो देखिए दोस्तों, ये भी हमारे नाम राशि हैं, विकास जी मिल गए हैं। तो इनसे जानते हैं। तो विकास जी, कैसे मतलब इस बिजनेस को कैसे स्टार्ट किया जाता है, कितनी जगह में आप कर रहे हैं, कितने टाइम से आप इसे देख रहे हैं, थोड़ा सा आप बताएंगे? यहाँ तो मैं 9 साल हो गए। अच्छा अच्छा, 9 साल हो गए हैं आपको करते हुए इस काम को। अच्छा, तो मतलब कैसे चालू होता है ये, आपने देखा है कभी? मतलब क्या क्या जरूरी है सबसे पहले, क्या चीज़, मतलब ऐसा कितने छोटे से हम 12 स्टार्ट कर सकते हैं इसे? जैसे एक दिन का बच्चा आता है। अच्छा, एक दिन का बच्चा एक आता है। दिन का बच्चा आता है। अच्छा, तो ये पोल्ट्री फार्म जो आज ये 10 हजार बच्चों का है, ये कितने से स्टार्ट हुआ था? या जो ये आपके 4,000 से स्टार्ट हो रहा है। 4 हजार से? हाँ, तो ये कितने स्क्वायर फीट में है ये पूरा एरिया? ये तो मालिक को बताएगा कितने में है, इसका तो अंदाज नहीं है। अच्छा, इसका अंदाजा दोस्तों इन्हें नहीं है, तो ये कह रहे हैं ये मालिक साहब को ही पता होगा। लेकिन देखिए, मालिक से भी कई बार ज़्यादा जो लोग जो जैसे विकास जी इस पोल्ट्री फार्म की देखभाल करते हैं, बच्चों को देखते हैं, दाना पानी आप देते होंगे, खाना सब चीज़ ये देखते हैं, तो इनसे बेहतर नहीं मैं सोचता हूँ कि मालिक साहब भी बता पाएंगे आपके, क्योंकि आप ही इनके साथ रहते हैं। हाँ, 24 घंटे तो आपकी देख रेख में ये बच्चे पल रहे हैं। तो थोड़ा सा बताइए कि कितने दिनों में एक बच्चा तैयार हो जाता है? ये महीना लगता है। एक किलो में होने में। 1 किलो होने में? 1-1.5 किलो में महीना लग जाता है। 1 महीना 1 किलो बच्चा होने में लग जाता है। अच्छा, तो ये खाना और पानी मतलब इनका क्या टाइमिंग होता है, कैसे देना होता है? सुबह लगता है इसमें 7 बजे पानी। अच्छा, एक हाँ, साथ भी सुबह आप 7 बजे इनमें पानी कंटेनर लगता है। देख सकते हैं दोस्तों। आप मैं आपको कंटेनर दिखाऊंगा। तो 7 बजे। तो आप ये देख सकते हैं, ये कंटेनर नीचे, ये आप देख सकते हैं कंटेनर, ये पानी के कंटेनर है ना, ये तो दाने का। हाँ, ये दाने का कंटेनर है, आप देख सकते हैं। और ये पानी। इधर मैं थोड़ा सा आपको दिखाऊंगा कि ये पानी का, आप देख सकते हो, पानी का कंटेनर है। अच्छा, तो और जानेंगे इनसे, विकास जी से। अच्छा, पानी कितने बार देना पड़ता है दिन में? दिन में एक सुबह लगता है, एक एक सुबह? दोपहर में अच्छा, और एक शाम को 3 बार। 3 बार, सुबह दोपहर शाम में 3 बार तो पानी देना पड़ता है। अच्छा, और इनका दाना जो होता है? दाना लगता है एक टाइम शाम को। अच्छा, सिर्फ 24 घंटे में एक बार 2 दाना? घंटे में, क्योंकि गर्मी के दिन है दाना नहीं लगता है। अच्छा, गर्मियों के दिनों में हाँ। 24 घंटे में एक बार दाना लगता है, और जाड़ों में 2 बार लगता है। जाड़ों में 2 बार दाना। गौर करिएगा दोस्तों कि जाड़ों में 2 बार दाना लगता है, हाँ, गर्मियों में 1 बार। गर्मियों में 1 बार। जाड़ों में किस वक्त देते हैं? सुबह लगता है, एक तो शाम सुबह को। और एक शाम। एक सुबह के समय दाना देते हैं और एक शाम के समय। कितनी मात्रा में दाना देते हैं, मतलब आप बता सकते हैं कि एक चूजा जो है वो कितना दाना खाता है? अब ये भी अलग अलग होगा 24 घंटे जब दोस्तों। लगे रहते हैं 24 घंटे तो दाने पे। अच्छा, हाँ, खाते रहते हैं जब उनका मन खाते करे। रहो बस। अब ऐसा कोई एक सेट पैरामीटर नहीं कि ना, कौन, ना। एवरेज हम लगा सकते हैं कि भाई मतलब मान लिया 100 ग्राम 200 ग्राम हाँ, इतना खा लेते फिर वो उसके लाइफ साइकिल पे तो डिपेंड बढ़ता करता है रहता है। दोस्तों कि अगर वो एक दिन का चूजा है तो वो कितना, एक दिन के चूजा भी दाना खाता है? हाँ, एक दिन का मतलब सुबह आता है तो रात को 9-10 बजे दाना लगता है। अगर हम नया पोल्ट्री फार्म स्टार्ट कर रहे हैं, अगर हम चूजा लाते हैं, एक दिन का चूजा लाते हैं, तो उसको लाते ही जो उसको दाना देते हैं वो शाम को लगता है 10 शाम को दाना लगता है उसे, जो कि वो रात भर आराम से हाँ, खाता खा है। सके। पूरे सुबह गुड़ का पानी लग जाता है उसमें। गुड़ का पानी, ये क्या हाँ, हुआ? ये गुड़ का पानी लगाते हैं हम, गुड़ लाते हैं उबाल के उसे करके उसका पानी तो लगता ये है। सबको देना पड़ता है या जब बच्चा नया आता है तभी नहीं, देते जब हैं? नया बच्चा आता है ना तब लगता है, ये लगता है 2-3 दिन तक। अच्छा, 2-3 दिन हाँ, तक।
उसके बाद इसका सादा पानी चालू होता है, क्योंकि जो गंदगी होती है अंदर की ना, वो सब निकल जाती है। तो ये गौर फरमाने वाली बात है दोस्तों। आप देख सकते हैं कि जब भी आप नया पोल्ट्री फार्म का बिजनेस स्टार्ट करें, जब नया चूजा आप लाएं तो गुड़ का पानी देते हैं, ऐसा इनका मानना है। हो सकता है अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरीके हों, तो ये भी एक तरीका है। जाड़ों में मिलता है गुड़ का पानी और गर्मियों में चीनी का पानी। हाँ, जाड़ों में गुड़ का पानी और गर्मियों में चीनी का पानी, ये भी एक महत्वपूर्ण बात इन्होंने बताई। गर्म होता है ना गुड़ बहुत, तो जाड़ों में जरा सही रहता है, हीट बनाए रखता है बच्चा, और गर्मियों में गुड़ का पानी बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा उनके लिए, इसलिए उसे चीनी का पानी दिया जाता है। अच्छा हाँ। अच्छा, और कुछ महत्वपूर्ण चीजें आप हमें बताइए, जैसे इनका फर्श जो नीचे है, ये बेड है। बुरादा बिछाया जाएगा पहले। हाँ, तो इसको नीचे हम देखते हैं, आइए बात करते अभी हैं। हमने बुरादा बिछा दिया। अच्छा। हाँ। बुरादे के बाद इसमें अखबार बिछाया जाता है। अच्छा, अखबार बिछाने के बाद चीनी तो ये देख सकते हैं दोस्तों, बुरादा है, इसके बारे में ये विकास जी हमें बता रहे हैं। हाँ, आपने बताया ये बुरादा बिछाने के बाद अखबार बिछा देते रहे इसमें, अच्छा। सही रहता है। बुरादा बिछाने के बाद, हाँ। बुरादा किस चीज का आता है? बुरादा ही लकड़ियों का आता है। अच्छा, लकड़ी का बुरादा जो हम लाते हैं उसको हाँ, बिछाते हैं। बिछाते हैं। उसके बाद उसमें अखबार बिछाया जाता है। अच्छा, हाँ। ये क्यों बिछाया जाता है, क्या चीज? ये बुरादा और अखबार? ये बाद में इसे अखबार इसलिए बिछाया जाता है कि गीला करता है, अखबार गीला करेगा। अच्छा और दूसरा बच्चा नहीं दबेगा बुरादे में, अच्छा, ऊपर ही रहेगा, थोड़े उसके पर जम जाते तो निकल जाता। तो आप समझ सकते हो दोस्तों कि शुरू में जो ये बुरादा और क्या बताया आपने, बुरादा अखबार बिछाया जाता बुरादे के ऊपर अखबार बिछाया जाता है। वो इसलिए बिछाया जाता है कि बुरादे में चूजे के पैर ना धंसे, और वो जो बुरादा है वो ज्यादा गीला ना हो, और उससे गंदगी भी बच्चों पे कम होती है शुरू में। बाद में जब बड़े हो जाते हैं फिर तो कोई दिक्कत नहीं होती दोस्तों, फिर तो बच्चा सरवाइव करने लग जाता है। लेकिन जब शुरू में नया बच्चा हम लाते हैं, नया बच्चा हम पोल्ट्री फार्म में रखते हैं, तो उसकी बहुत केयर करनी पड़ती है। इसीलिए बुरादे के ऊपर पेपर को भरा जाता है, जो भी मॉइस्चर है या नमी है, या आप देख सकते हैं जो भी ये टॉयलेट और उनकी जो वो होती है, वो उससे क्या है, नीचे मिट्टी गीली ना हो, तो वो क्या होता है, पेपर उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, तो उससे वो इन्फेक्शन होने के भी खतरे नहीं होते। अच्छा, इसकी दवाइयों के बारे में बताएंगे, आपकी दवाइयाँ कब कब दी जाती हैं? एक साल जब दवाई जैसे? तो जब से आ जाते हैं बच्चे, अच्छा। तो दवाई इनकी चालू रहती है खत्म होने तक। अच्छा। हाँ। उसमें 4 बुखारी लगती है, इनका टेम्परेचर देखा जाता है कितना है क्या है। तो हर एक चूजे का टेम्परेचर नापा जाता है या नहीं, क्या? ये तो कमरे में लग जाती है हमारी 4 बुखारी। तो उसमें 4 बुखारी क्या हुआ? बुखारी होती है, गर्म कमरा करने की होती है, जैसे हीटर होता है। अच्छा। इस तरीके से बुखारी होती है, उसमें बुरादा ही चलता है। तो उसमें ये आप सारी तरफ से शेडो को बंद कर देते हैं? बंद रहता है पूरा। तो ये भी गौर करने वाली दोस्तों बात है कि बुखारी एक ये टर्म बता रहे हैं, वो क्या होती है? गर्म करती है कमरा। इसका दवाई होती है या क्या होती है? वो बुखारी बुरादा जलता है उसके अंदर। अच्छा, एक इन्होंने बताया कि टेम्परेचर भी देना पड़ता है। इस तरफ से जितने आपने देख रहे होंगे कर्टेन्स, ये चारों तरफ आपको दिख रहे हैं लगे हुए हैं, ये सब आप डाउन कर देते हो? हाँ, ये सब बंद, ये सब बंद हो जाते हैं, हवा कहीं से कहीं तक नहीं आती अंदर। कोई यहाँ एयर अंदर नहीं आनी चाहिए। वो गर्म रहता है इसके अंदर, टेम्परेचर बच्चा अलग अलग रहता है। अच्छा, इस समय मैं देख सकता हूँ, आपने देखो फैन इधर चला रखे हैं, आप लोग देख सकते होंगे दोस्तों की फैन चल रहे हैं। तो गर्मियों में, आजकल गर्मियों के दिन आपने फैन चला रखे हैं, जाड़ों में क्या करते हैं आप लोग? जाड़ों में इसमें वही बुखारियाँ लगती है। अच्छा, जाड़ों में ये बता रहे हैं कि एक बुखारी लगती है, जो कर्टेन्स हैं, पर्दे हैं, इन्होंने चारों तरफ से पर्दों को बंद कर देते हैं, जिससे कि हीटअप रहे, बच्चा ठंड ना लगे। अच्छा, बीमारियों के लिए क्या होता है, मतलब आपके यहाँ डॉक्टर आते हैं या क्या होता है? नहीं, हमारा डॉक्टर से संपर्क हो जाता है, बता देते हैं उसे हम। अच्छा। और अपना दवाइयाँ दे देते हैं। तो डॉक्टर, आपने कोई परमानेंट डॉक्टर है जो विजिट आपके यहाँ करता है? वहीं से सब कुछ होता है। अच्छा, ये जहाँ से भी अपना इनका बच्चा आता है, चूजा आता है, चिकन आता है, वहीं से इनको सारी गाइडेंस और वहां से डिटेल मिलते रहती है कि आपको ऐसे ऐसे करना है। अगर आप, और अब तो इनको काफी साल, 10 साल का अनुभव भी हो गया करते करते, तो इन्हें पता चल गया है, ये पता चल जाते हैं कि कौन सा चूजे की हरकतों से उसे शायद पता चल जाता होगा आपको कि क्या कमी है और क्या वो है। और कुछ महत्वपूर्ण आपकी नजर में? अब ये विकास जी, ये वीडियो हम उन लोगों के लिए, काफी लोग देख रहे हैं, तो वो जानना चाहते हैं कि और कुछ अगर कोई इम्पोर्टेंट आप बताना चाहें। और इन्होंने क्या है, कुछ नहीं भाई, यही है। इसके बाद तो फिर बच्चा फैलता रहता है, इतनी जरूरत नहीं पड़ती। गर्मी की तो पर्दे खुलते रहते हैं धीरे धीरे, धूप आ गई तो पर्दा खोल दिया, तो उससे लीडर सूखता रहता है, अच्छा, गीला नहीं होगा। अच्छा, कोई दवाई और कोई वैक्सीन? वैक्सीन लगती है इसमें। अच्छा, वैक्सीन टाइम में तो हाँ, मतलब, अच्छा, उसका भी है, वैक्सीन आती है इसकी 15 दिन में लगती है। 15 दिन में, मतलब जब से चूजा आ जाता है तब से वैक्सीन लगनी चालू होती है? हर 15 दिन में? 15 दिन बाद एक वैक्सीन होती है। अच्छा। उसके बाद फिर होती है एक वैक्सीन, 2 वैक्सीन होती है। अच्छा। हाँ। अब इसमें कोई वैक्सीन नहीं होगी, अब इसमें सिर्फ दवाई का पानी चलेगा। दवाई का पानी मतलब दवाई हाँ, पानी में मिला के? हाँ, वो देनी पड़ेगी। जो दवाइयाँ लगी है पीले देखने तो दवाइयाँ लगी। अच्छा अच्छा, हाँ, तो ये बता रहे हैं कि जो नीचे इनके पीछे वाटर कंटेनर है, उसमें दवाई इन्होंने मिला रखी है पानी में, जिससे कि चूजे पानी के थ्रू ही दवाई उनके शरीर में चले जाती है और वो रेजिस्टेंस करती है बीमारियों से। अच्छा अच्छा, ये मतलब एक दिन में जब आप बच्चा आता है तो कितने दिन में वो, मतलब कितने में आप सेल आउट करते हैं? ये बच्चे का वेट, मतलब कितने दिनों में आप बच्चा तैयार होने का, आपकी क्या एक वो है कि कितने दिन में बच्चा आपका तैयार रहता है बेचने का? हमारा इस टाइम पे
आज हो गया 17-18 दिन का बच्चा है। अच्छा, 17-18 दिन में कितने किलो का हो गया? अब ये 700-800 ग्राम बच्चा पहुंच जाता है। अच्छा दोस्तों, आप देख सकते हैं कि अभी ये बता रहे हैं विकास जी, अभी जो बच्चों की स्थिति है वो है 17-18 दिनों की। तो अगर मैं आपको कोई दिखा पाऊँ पास से बच्चे, तो आप देख सकते हैं इन बच्चों की जो स्थिति है वो अभी 17-18 दिनों की है। तो आप इन्हें कितने दिनों में सेल आउट करते हैं, मतलब कितना इनका वजन कर जाता है? तो अभी 17-18 दिनों में इनका वजन कितना हो गया? ये है इस टाइम पे 800-900 ग्राम का बच्चा है। 800-900 ग्राम का बच्चा है। तो अब ये 1 महीने के बाद ये निकलना चालू हो जाएगा, मतलब ये 1.5-2 किलो पहुंच जाता है। इस टाइम पे गर्मी है ना, गर्मी से बच्चा एकदम वो नहीं लेता, ग्रोथ नहीं लेता। अच्छा, और तब इनका कहना है कि गर्मियों में बच्चे ज्यादा ग्रोथ नहीं ले पाते हैं और नहीं ले पाते। मैक्सिमम जब 1.5 किलो का 2 किलो का 2 किलो हो जाता है तो ये इसे सेल आउट कर देते हैं। और 1.5 से 2 किलो का कितने दिनों में हो जाता है पूरा ये साइकिल? ये पूरा 1 महीना लग जाता है। 1 महीने में 1.5 से 2 किलो का हो जाता है एक चूजा अगर जब आता है। तो ये सब चीजें हैं दोस्तों। इसमें प्रॉफिट आपके थोड़ा सा अंदाजा, बहुत ज्यादा तो आपको पता नहीं होगा, लेकिन फिर भी तो फिर वाले में तो मालिक ही बताएगा। अच्छा। हम तो वर्कर आदमी हैं, हमें जैसा मालिक कहता हम तो वैसे ही करते रहते हैं। अच्छा। हमारा काम तो लेकिन मेरा मानना है दोस्तों कि इसमें इस काम को करने पे आप देख रहे हैं 10 साल से आपके मालिक कर रहे हैं, तो उनका एक लाइफस्टाइल तो अच्छा है। अच्छा लाइफस्टाइल जी रहे हैं वो, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं है। और इसमें कोई रिस्क आपने सुना होगा, बीच बीच में कोई बीमारियां आती हैं तो तो आ जाती हैं तो झेलनी पड़ती हैं। अच्छा। उसकी दवाई पानी भी चलती है। नहीं, अगर आप प्रॉपर ढंग से अगर उनकी मॉनिटरिंग सही से करो, अगर बच्चों को सुबह शाम देखो। सर हम कितना भी इसमें लग जाएं, अब जो बीमारी आने वाली की तो आएगी ही आएगी। अच्छा। हम कितना भी अच्छा, इसमें हवा के थ्रू, एयर के थ्रू भी इस तरह का भी होता है कुछ बीमारियों का, नहीं, या नहीं। मौसम में कुछ? मौसम का है, जैसे कोई आ जाती बीमारी हवा द्वारा। अब हमारे पास कोई फार्म है दूसरा, उसमें कोई बीमारी है, अगर उसकी हवा इधर को आ गई तो इसमें भी आ सकती है बीमारी। चलिए दोस्तों, थोड़ा सा एक जायजा ले लेते हैं पूरा विकास जी के साथ। ये हमारे विकास जी, बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे दर्शक काफी, जो हमारे दोस्त हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, वो काफी संतुष्ट होंगे। उम्मीद करता हूँ इस जानकारी से। आगे ही दोस्तों इस तरह के वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूंगा, लाता रहूंगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। इससे ये होगा कि जो भी नया वीडियो मैं बनाऊंगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में नई सूचना के साथ। बीच